वेलकम देसी मॉम के किचन में वेलकम। आप सबको बहुत बहुत वेलकम। चेक करें, ये मिंट मार्गरेटा और मिंट लेमन भी कह सकते हैं इसे, और साथ मैंने बनाए हैं सैंडविच। बेसिकली देनी मैंने आपको सैंडविच की रेसिपी है। इसकी अगर आपको रेसिपी चाहिए तो वो मेरे चैनल पे मौजूद है। इसके लिए इंग्रेडिएंट नोट कर लें। 1 चम्मच दड़ा मिर्च, आधी चम्मच लाल मिर्च और थोड़ा सा तिक्का मसाला और नमक। और इसको आपने चिकन को, बोनलेस चिकन आपने लेना है। तो ये चिकन आपने तकरीबन 1.5 पाव के करीब या 1.5 पाव के करीब था मेरे पास। तो जनाब इसको आपने लेके इस कुकड़ी का करना है चंगा सा मसाज इन तेज़ कड़कते मसालों के साथ। तेज़ मसालों के साथ इसका करना है मसाज का। और स्पाइसेस आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो जनाब ये बड़ी ही मज़ेदार रेसिपी बनने वाली है। चेक करें, अब इसको आपने 1 घंटा 1.5 रखना है। मैंने भी इसे 1 घंटा रखा था। और उसके बाद इसके अंदर डाला है हमने पानी। पानी डालने के बाद हमने इसके अंदर डालना है सिरका और सोया सॉस और चिली सॉस। ठीक है, ये सारे स्पाइसेस हमने इसके अंदर डाल के इसको ढक्कन देना है और इसको रख देना है पकने, जब तक ये अच्छे से गल नहीं जाती। जनाब इधर हमने इसकी अच्छी सी सॉस कह सकते हैं, डिप कह सकते हैं। ये डिप आप कहीं किसी भी और स्नैक्स के साथ यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले लेनी है थोम दियाँ 2-4 तुड़ियाँ। ठीक है, थोम की तुड़ियाँ लेकर हम चंगी तरह कर देना है क्रश करके। आपने इसके अंदर फ्रेश लहसुन डालना है, उसका बड़ा ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। और इस डिप का और चीज़ेस की डिप का कोई डिफरेंस नहीं होगा। कोई डिफरेंस होएगा तो आके भावें मैनू फड़ लेना। ये गारंटी के साथ ये उसी टेस्ट की तरह जो बिहारी रोल के साथ मिलती है ना उनकी डिप, वैसी ये डिप है। तो जनाब इसके बाद हमने टेट्रा पैक डाली क्रीम मैंने थोड़ी सी बचा ली थी, फिर बाद में भी यूज़ हो गई थी। आप पूरा पैकेट ही यूज़ कर लीजिएगा। जनाब ये इसके अंदर डाला है मैंने चिली सॉस को। ये डिप आपने ऐसे ही तैयार करनी है। 2 लहसुन के जवे, हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा क्रीम का पैकेट और चिली सॉस, थोड़ा सा ये सिरका डालना है। इसका कॉम्बो बहुत ज़बरदस्त है। आप ज़रा इसे ज़रूर ट्राई करके मुझे फ़ीडबैक प्लीज़ दिया करें। और थैंक यू सजल, आप मुझे फ़ीडबैक देती हैं, थैंक यू सो मच। और ये डाली काली मिर्च हमने थोड़ी सी ज़्यादा डाली है। अब इसके अंदर आपने डाली है 2 चम्मच मायोनीज़। ठीक है, इसे 2 चम्मच आपने ये मायोनीज़ डाली इसके अंदर। और अब इसको कर देना है मिक्स। अच्छा, इसके अंदर जो बात है, इसे सॉल्ट नहीं डालना, नमक इसके अंदर बिल्कुल नहीं डालना, क्योंकि मायोनीज़ के अंदर नमक होता है, चिकन को भी नमक लगा हुआ है और टिक्का बोटी के अंदर भी नमक होता है मसाले के अंदर। तो लिहाजा इसके अंदर हमने नमक नहीं डालना। उधर हमारा चिकन पक रहा था, इधर हमारी सॉस हो गई तैयार। इसे आप किसी भी स्नैक से, समोसों के साथ, मुझे थोड़ी सी चिली सॉस कम लगी तो मैंने इसके अंदर चिली सॉस भी थोड़ी सी ऐड कर दी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। मुझे थोड़ी सी कम लगी, मैंने पहले 1 चम्मच डाली थी, इसके अंदर 2 चम्मच जानी चाहिए थी, क्योंकि क्रीम और वो थोड़ा फीका होता है ना। बहुत ज़्यादा स्पाइसेस भी ना डालिएगा, इतने ही। फिर जनाब उधर मैंने कहा जल्दी से, अब टाइम वेस्ट किए बगैर जो है ना हम कट कर लेते हैं अपनी ब्रेड को। तो ब्रेड हमने ली काट, ये किनारे आपने काट लेने। मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, इसलिए मैं काट लेती हूँ, ना मेरे बच्चों को पसंद है। अगर आप किनारे खा लेते हैं तो फिर आप ना काटिएगा और ये वेस्ट ना कीजिएगा। इससे आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं, और वो तो सबको ही आते होंगे, नहीं आते तो बताइएगा, मैं वो भी बनाना बता दूँगी। उस दिन जो मैंने कटलेट्स बनाए थे उसमें यही घर के ही मैंने क्रम्स लगाए थे, ब्रेड क्रम्स ना। तो जनाब ये हमारी ब्रेड अच्छे से कट गई। सारी ब्रेड को हमने एक ही दफ़ा में काट के, तो इस तरह इसकी टिप ये है कि 2-2 जो जुड़े पीस होते हैं ना उनको इकट्ठे ही काटा करें। अब ये हमने देना है इसको स्मोक, क्योंकि हमने थोड़ा सा बारबेक्यू वाला फ्लेवर, तिक्का फ्लेवर लाना था। अगर आपको पसंद है तो आप इसको स्मोक दे लें, नहीं पसंद तो आप इसे ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो कोयले को देख के मैंने इसके ऊपर ढक्कन ढक दिया, तो मुर्गी नू तड़फन लिए छाड़ दिता धुएं दे विच। आपने भी ऐसे ही करना है। अच्छे से थोड़ी देर स्मोक आके बस इसको मैंने फिर खोल दिया और इसको मैंने निकाले प्लेट में डाल के। सब इसके हमने करने हैं छोटे छोटे टुकड़े, जैसे कि मेरा दिल करता है कि मैं अपने दुश्मनों के करूं छोटे छोटे टुकड़े, वैसे ही हमने इसके छोटे छोटे टुकड़े करने हैं, मतलब रेशे करने हैं चिकन को। और हमने इस सॉस के अंदर डाल देना है इस चिकन को अच्छे से। इसको फिर हमने मिक्स करना है, सारी सॉस जो है चिकन को लग जाए।
आपको बार बार कह रही हूँ सॉस में नमक नहीं डालना, क्योंकि इसमें चिकन में पूरे मसाले मौजूद हैं। तो ये हमने इसको अच्छे तरीके से एक कह लें कि एक पेस्ट टाइप सा बना लेना है चिकन का, और ये जो सॉस बनाई है इसका। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्यारा सा कमेंट ज़रूर किया करें जनाब। और ये लें जी, इधर मैंने काफ़ी सैंडविच बना लिए थे, याद आया वीडियो भी बनानी है। तो जनाब ये मैंने एक ब्रेड का स्लाइस रखा, उसके ऊपर मैंने 1 चम्मच ये बैटर रखा और उसको मैंने स्प्रेड कर दिया। जब उसको आप अच्छे से इसके पूरी डबल रोटी के ऊपर फैला लें, इस ब्रेड के पीस के ऊपर फैला लें, तो दूसरा पीस इसके ऊपर रख देना है और उसको हल्का सा प्रेस करना है। हल्का सा प्रेस करने के बाद उसको छुरी से काट लेना है, कट कर लेना है दरमियान में से, और सैंडविच की शेप दे दी। लो जी, साढ़े वधिया ते मज़ेदार सैंडविच तैयार है। आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं और इसको ग्रिल करके, मेरे को तवा सी तो मैं तवे दे उत्ते कि थोड़ा जिहा पाया बटर पा के, तो मैं जनाब इनू लिया सेक, प्यारा सा गोल्डन कलर आया, बस फिर इसको उतार लेना चूल्हे से। ले जनाब, ये हमारे हैं बग़ैर ग्रिल के सैंडविच। इसको आप ऐसे सर्व कर सकते हैं, और आप इसकी दूसरी तरफ मैंने इसके आपको वो भी दिखाती हूँ जिनको मैंने अच्छे से ग्रिल की मतलब तवे पे सेक दिया। तो जनाब ये हमारे सैंडविच हो गए तैयार।